तो क्या आपके भी फ़ोन में कोई कॉल करता है तो दोस्तों आवाज़ बहुत कम आता है। आज के इस वीडियो में दोस्तों हम आपको बताने वाले हैं दोस्तों, अगर आपको कोई कॉल करे, आपका फ़ोन दोस्तों अच्छा है, ठीक है, लेकिन कुछ सेटिंग ऐसा हो जाता है जो कि दोस्तों आवाज़ हमारे फ़ोन में नहीं आ पाता है, ठीक है। तो वो सारे सेटिंग दोस्तों इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि उसे आप कैसे ठीक कर सकते हैं। कोई भी दोस्तों कॉल करेगा तो आपका फ़ोन दोस्तों जिस तरह से न्यू में आवाज़ आ रहा था उसी तरह से दोस्तों आवाज़ आएगा, ठीक है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो को आप शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा। जो मैं आपको सेटिंग सिखाने वाला हूँ ये दोस्तों बहुत ही आसान है, ठीक है। दोस्तों कई बार क्या होता है कि कुछ छेड़छाड़ हो जाता है, हम लोग को पता नहीं होता कि कौन सा सेटिंग ऑन करना है और कौन सा दोस्तों सेटिंग हमें ऑफ करना है, ठीक है। और दोस्तों उसमें प्रॉब्लम हो जाता है। तो इसके लिए दोस्तों इसके लिए जो आज हम आपको बताने वाले हैं इसको दोस्तों आपको फॉलो करना है, ठीक है। 100% आपका जो दोस्तों है प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में सेटिंग ओपन करना है, ठीक है। देखिए मैं यहाँ पे दोस्तों सेटिंग ओपन कर लिया। अब यहाँ पे दोस्तों देखिए आपको एक ऑप्शन देखने को मिलता है, साउंड एंड वाइब्रेशन। तो इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना। जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पे आपको 3 ऑप्शन देखने को मिलता है, ठीक है। तो कई बार क्या होता है यहाँ पे दोस्तों साइलेंट में सिलेक्ट रहता है या वाइब्रेट में सिलेक्ट रहता है, तो आपको यहाँ रिंगटोन में सिलेक्ट कर देना है। उसके बाद यहाँ पे दोस्तों आपको देख लेना है, ठीक है। देखिए जिस तरह से हमारे फ़ोन में यहाँ पे देखिए दोस्तों, जिस तरह से ये वॉल्यूम वाला दिया हुआ है इसी तरह से दोस्तों आपको भी यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना, ठीक है। उसके बाद दोस्तों सारा चीज़ आपको देख लेना। अब यहाँ पे दोस्तों देखिए वो ऑप्शन देखने को मिलता है, देखिए यहाँ पे, ठीक है। देखिए डू नॉट डिस्टर्ब, तो इसको क्या कई बार क्या होता है कि ये दोस्तों ऑन रहता है इस तरह से, ठीक है। तो दोस्तों इसको आपको ऑफ कर देना है। तो अगर आप इसे ऑन कर देते हैं तो जब भी कोई कॉल करेगा तो दोस्तों देखिए कई बार कॉल भी नहीं आता है, और दोस्तों जब कॉल आता है तो आवाज़ भी कट कट के आता है, ठीक है। तो इसे आपको ऑफ कर देना है, ठीक है। हर फ़ोन में दोस्तों होता है, इसको आपको ऑफ कर देना है। ऊपर वाला दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पर वाइब्रेट ऑन रिंग, ठीक है। तो इसको भी दोस्तों आपको ऑफ रहने देना है, ठीक है। तो ये सारे सेटिंग कर लेते हैं। उसके बाद देखिए यहाँ पे लिखा है, ये नीचे वाला जो है जहाँ लिखा है ऐप्स, तो ये भी आपका बंद होना चाहिए, ठीक है। हमारे फ़ोन में बंद है दोस्तों, मैंने सारा सेटिंग कर लिया हूँ, उसके बाद में आपको सिखाया हूँ, ठीक है। तो दोस्तों देखिए ये आपके भी फ़ोन में बंद रहना चाहिए। अब दोस्तों आपका जो फ़ोन होगा उसमें दोस्तों देखिए इस तरह से जो भी मैं आपको दिखा रहा हूँ यहाँ पे दोस्तों देखिए स्पीकर, ठीक है। तो स्पीकर ये दोस्तों आपका सिलेक्ट रहना चाहिए, करंट डिवाइस तो स्पीकर, तो ये सारे दोस्तों आपका सिलेक्ट रहना चाहिए। अब आपके फ़ोन में दोस्तों जब भी कोई कॉल करेगा तो आसानी से दोस्तों आपका जो आवाज़ होगा, जो वो बोलेगा दोस्तों कॉल में, वो आपके फ़ोन में आसानी से आ जाएगा, ठीक है। कोई भी प्रॉब्लम नहीं होने वाला है। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। तो दोस्तों अगर आपका ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है तो दोस्तों देखिए आप हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा।